हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अर्चना की दुनिया में। आज फिर मैं एक वाटर कलर पेंटिंग के साथ हाजिर हूँ आपके साथ। और इससे पहले मैं दो तीन पेंटिंग्स वाटर कलर की डाल चुकी हूँ। लोटस फ्लावर की ये पेंटिंग बहुत ही खूबसूरत बन के तैयार हुई है, जो अभी आप देखेंगे। और मेरे ख्याल से सबसे टफ टेक्निक वाटर कलर की है, क्योंकि इसमें वाटर और कलर का जो रेशियो है वो बहुत ही प्रैक्टिस के बाद आता है। तो मेरे पास कमेंट्स आए थे कि मुझे वाटर कलर सिखा दीजिए मैम। मेरे कई स्टूडेंट्स जो पुराने थे उन्होंने बोला। तो अब मैं ये सोच रही हूँ कि मैं एक ट्यूटोरियल शुरू करूँ वाटर कलर पेंटिंग का। तो नेक्स्ट, जब तक कि ये मेरे एक आध वीडियो और वाटर कलर में तैयार रखे हुए हैं, उनको मैं रिलीज़ कर दूंगी। उसके बाद मैं आपको एक नई पेंटिंग सीरीज़ शुरू करूंगी, जिसमें कि जो कि एक ट्यूटोरियल होगा और आप लोग सभी इन्जॉय करेंगे। बहुत ही आसान है, बस केवल प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। तो हाथ का प्रेशर, वाटर और कलर, दोनों तीनों चीज़ों की बहुत ज़्यादा इसमें महत्व होता है, इम्पोर्टेंस होती है। जो कोई भी चीज़ ज़्यादा हो जाए, हाथ का प्रेशर ज़्यादा हो जाए तो गड़बड़ हो जाता है, और वाटर ज़्यादा हो जाए तो, और अगर कलर ज़्यादा हो जाए तो इस तरीके से ये प्रैक्टिस करने से ही वाटर कलर पेंटिंग्स बहुत अच्छी बन के आती हैं। मेरी सबसे ज़्यादा पसंदीदा वाटर कलर पेंटिंग्स है। फिलहाल एंजॉय कीजिए ये लोटस पेंटिंग, और बताइएगा कमेंट करके कि ये कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने अपनी इस पेंटिंग में कलर ब्रश पेंस का भी इस्तेमाल किया। ये देखिए, मैं ब्रश पेन से बहुत, इसकी टिप अच्छी होती है, नोक अच्छी होती है, तो बहुत हल्के हाथों से इसका यूज़ करते हैं। और कहीं कहीं इसमें से ज़्यादा कलर निकल आने में, साफ ब्रश से इसको फैलाने में मदद मिलती है, कि जिससे ज़्यादा कलर ना आने पाए। तो इस तरीके से ब्रश पेंस बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए ब्रश पेंस भी अच्छे होते हैं। हेलो फ्रेंड्स, अब मेरी पेंटिंग लगभग बनके तैयार होने वाली है। इससे पहले कि ये कंप्लीट हो, जल्दी से एक लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। वाटर कलर आप कितना पसंद करते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई पेंटिंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।